हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खुश होंगे। ये देखें मुर्गियाँ छोड़ी मैंने इधर, अचानक नज़र पड़ी उस तोते पे। ये देखें इधर आन के बैठा, ये देखें। अब पकड़ने की कोशिश करते हैं इसको। हाथ तो जा नहीं रहा उधर, इधर तो सीढ़ी लगानी पड़ेगी। ये देखे सीढ़ी लगा ली मैंने, अब इसको जाके पकड़ते हैं। ये देखिए इधर मैं मोबाइल पे आगे बैठ गया, वो उठ के चल गया। वो ऐसे तो नहीं होता है। ये देखे बैठ, ये पकड़ा गया यार। ये देखा पकड़ भी लिया हमने। ये देखिए फिर उठ गया। ये देखिए वो जाके बैठ गया। अब इधर से कैसे उतारे इसको? वो गिर गया। ये देख, ये फिर इधर ही आन के बैठ गया। देख, ये देखे नीचे। ये देख, अब इसको फिर तरीके से पकड़ना पड़ेगा। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ये देख, अब ना उठना। ये देख, इनको मैंने बाहर छोड़ा। ये देख, बाकी की मुर्गी ये देख इधर घूम फिर रही। ये देख, फिर मैंने इसको इधर ही बिठा दिया कि आज़ाद हो जाइए। ये देख, ये नार खा लो। ये देख, ये देखे वापस आ गए। अब इनके अंडे वगैरह उठा लेते। ये देख, ये क्या पर है? ये देखे मुर्गा कहाँ बैठा। ये देखो ये भी बड़े अंडे, ये भी उठा लेते हैं। ये देखिए अब मुर्गी भी चली गई अंदर।
इसके नीचे 2-3 अंडे, ये देखें। वो देख, और नहा लिया है, देख ये देख। कबूतर ने, रैबिट ने, ये सब मुर्गियों ने नहा लिया, ये देख। अब ये दाना डाला मैं इनको, खा रही है, देख। ये देखा, अब पानी भी रख दिया मैंने, ये देख। थोड़ा सा इधर ज़्यादा डाल देते हैं, ये देख। ये थे गाइस, काफ़ी ज़्यादा अंडे आ गए हमारे पास, ये देखो। ये भी पर है, ये देखिए, एक इसके अंदर भी पर है। एक मुर्गी बाहर अंडा देती है, एक अंदर रहती है। ये देखिए, इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा पर है अंडे, ये देखिए। ये सारे उठा लिए मैं, ये इनको भी खोल देता भाई। ये रोटी भिगो के रखी थी मैंने, ये अब डाल देते हैं इनको, ये रह गया, इनको भी खोल देते हैं। ये देख, इनको लादा डाल देते हैं मुर्गियों को। इसमें तो रैबिट ही खाई जा रही है, देखो। इस केज में भी एक अंडा पड़ा है, ये भी उठा लेते हैं। ये देख, ये पानी ठंडा करने के लिए बर्फ़ डाली है, देखे मैंने, ताकि पानी ठंडा हो जाए। इस मुर्गे ने डरा के वो कहाँ भेजी मुर्गी, ये देखे। ये देखे सारी, वो देख, एक ने बाहर छलांग लगा दी। ये देखे, एक बाहर चल गई मुर्गी। ये देख, ये देखे, पकड़ लाया हूँ मैं इसको। देखे कैसे सांस चल रहा है इसको।
ये देखिए पानी पीने लगी है। तोतों को भी नया दाना डाल देते हैं। इधर मुझे मुर्गियों को डाल देते हैं। ये देखें, इनके लिए नया दाना ले आया मैं, ये डाल दिया मैं। ये रैबिट का बच्चा पता नहीं कैसे अंदर चल गया, इसको बाहर निकाल देते, ये फिर अंदर ही जाए जा रही है। ये लो ठंडा पानी पियो। ये पता नहीं क्या खाई जा रहे हैं अंदर से। ये देखो, इन तोतों को भी थोड़ा दाना डाल देता हूँ। ये देखो, ये देखे हमारे सारे परिंदे नहाने लगे। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा गर्मी है इधर। ये कबूतरों को भी नहा, कबूतर भी नहा ले। ये